सोचो जरा, अगर दिल्ली में अब बारिश भी बनाई जाएगी, वो भी वैज्ञानिक तरीके से। दिल्ली सरकार ने IIT कानपुर के साथ मिलकर शुरू किया है क्लाउड सीडिंग प्रोजेक्ट, यानी कृत्रिम बारिश कराने का प्रयोग। इसमें जहाज बादलों में सिल्वर आयोडाइड के कण छोड़ते हैं ताकि बादल घने हों और बारिश शुरू हो जाए। पर असली दिक्कत ये है कि दिल्ली की हवा में नमी बहुत कम है, सिर्फ 15-20% नमी है, जबकि क्लाउड सीडिंग के लिए चाहिए करीब 50%। अगर बारिश होती है तो दिल्ली की हवा कुछ समय के लिए साफ हो सकती है, लेकिन याद रखो ये सिर्फ अस्थायी राहत है। स्थायी समाधान तब होगा जब असली कारणों जैसे वाहनों का धुआं, पराली और निर्माण प्रदूषण को रोका जाए।